का पहला चुनाव है तो पंद्रह दिन में जो आपका प्रचार हुआ जो बहुत आक्रमकता से हुआ दोनों बाजू से तो आपका क्या अनुभव आप नहीं क्या दो महीने से मेरा प्रचार चल रहा है ढाई महीने हुए हैं और नहीं, नहीं। हमारा प्रचार मुद्दे पर था काम पे था विकास पे था लोकशाही पे था संविधान बचाने के लिए था और उसी पर ही लोकशाही में प्रचार रहना चाहिए चार जोन तो लगाए चित्र सिंधी तुम्ही बघाल तापमानाचा पारा देखील पार होत आहे यामध्ये मतदारांना काय आवाहन कराल प्रचाराच्या वेळेस तापमान उच्चांक गाठला होता पण तरी लोक बाहेर पडत होती कारण लोकांना ती गाव भेटीची गरज होती आणि गाव भेटीच्या माध्यमातून आम्ही लोकशाहीची चळवळ ही जिवंत ठेवली जे हुकुमशाही सरकारने कधीच केलं नाहीये त्या उलट आम्ही गाव भेटींवर भर दिला आणि त्यांनी दमदाटींवर आज परिवार ने ने मतदार के साथ आप लोग बोलते हैं क्या कुछ कहना चाहेंगे मतलब के आसपास जास्त मतदान व्हावं यासाठी लोकांना काय आवाहन करा नाही नक्कीच आम्ही लोकांना सांगतोय की जसं आपण गावाकडे जत्रा असली की सगळेजण जातो तसं आज पण लोकशाहीची सण आहे आणि तो साजरा करण्यासाठी प्रत्येकाने मतदान करणं ही गरजेचं आहे five consecutive victory in uh, vidhan sabha now you are uh, contesting the lok sabha what difference you are finding it and how you look at the challenge of bjp candidate ram it is a definitely six times that of a vidhan sabha constituency and in uh, uh, election is an election never underestimate your opponent but uh, the people are definitely very angry with the way the BJP has treated them in the last 10 years. Sholapur has suffered hugely because of the BJP. And uh, people uh, want to take that revenge and people want the development. Now they don't want anything else apart from development. They do not believe in. Uh, A lot of um, uh, caste community politics, dirty politics that the BJP has played, people will not succumb to it and okay. people will vote for development. नॉट सकम टू इट एंड पीपल विल वोट फॉर डिवेलपेनिंग मेरा कैंपेनिंग तो इस पे ही था विकास के मुद्दों पे था शोलापुर में आईटी टी पार्क आना चाहिए शोलापुर दुष्कार मुक्त होना चाहिए शोलापुर खड्डे मुक्त होना चाहिए शोलापुर लोड शेडिंग मुक्त होना चाहिए शोलापुर में रोजगार मिलना चाहिए लोगों को और किसानों को हमी भाव मिलना चाहिए एमएसपी मिलना चाहिए कांदा निर्यात जो बंद है वो उठानी चाहिए दूध को दर मिलना चाहिए महंगाई कम होनी चाहिए